अपने देश भारत में एक ऐसा रेलवे स्टेशन है जहां पे लोग जाते हैं और टिकट भी खरीदते हैं, लेकिन कभी ट्रेन में नहीं बैठते। इसके पीछे का रीजन जान के आप हैरान हो जाएंगे। दरअसल हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के दयालपुर रेलवे स्टेशन के बारे में, जो कि प्रयागराज के पास है, जो कि बहुत ही छोटा रेलवे स्टेशन है और यहाँ से केवल एक ही ट्रेन गुजरती है। दयालपुर गाँव में बहुत ही कम लोग रहते हैं, जिस वजह से ट्रेन में रोजाना 2 से 3 लोग ही ट्रेवल कर पाते हैं। इसलिए उस रेलवे स्टेशन से मात्र 2 से 3 ही टिकट बिक पाता है। और इंडियन रेलवे का एक नियम होता है, किसी भी रेलवे स्टेशन से अगर 25 से कम टिकट बिकता है, उस रेलवे स्टेशन को बंद कर दिया जाता है। लेकिन वहाँ के लोग नहीं चाहते कि उनका रेलवे स्टेशन बंद हो, इसलिए 25 टिकट खरीदने के कोटा को पूरा करने के लिए उस गाँव के लोग जिन्हें ट्रेन में नहीं बैठना होता, वो भी टिकट